तभी उठाया इसी के उठाया। ये एक्चुअली क्या ना, ये झीलने की थोड़ी कैपेसिटी होती है ना, नहीं कोई बात नहीं, पेन नहीं है बट पेन कैपेसिटी हाँ कोई बात टू कैपेसिटी डिपेंड करता है। नहीं, हमारा तो जो वेरी करता जाता है ट्रीटमेंट। ओके, ये गर्दन से दे दो, कमर भी से दी। मैं वो बैठ के मैं बोलूँ ये बाहर भी अपने पति का ट्रीटमेंट देखते हुए I can't see, I have gone through this treatment, oh I can't, she was feeling scary, you know. कोनी में है? ओके, यहाँ है, यहाँ है, सारा ही है, सारा बीमारी से भरी है। दर्द है? यहाँ है? Totally she's having nothing all over. Let us start the treatment. Relax yourself. Honestly, आपने करना कुछ नहीं, बस relax. नीचे जाना चाहिए, relax कर. नीचे छोड़ते नीचे जाना चाहिए, अभी कराइए. Relax. Relax. Just relax. Go. Okay? Okay? Okay. क्या छोटी-छोटी उंगली है? वो भी पकड़ा रही है, वही तो कर हाथ में ही आनी है। वहाँ एक बात बोर्ड लगाना पड़ेगा, प्लीज कम द पीपल go still there go no बचा तो है, वैसे नो करेंगे, व्हाट शी डू, नो इसमें कुछ बचा है, देखो पूरा तो मूव कर रही है, गो है, धक्के देना पड़ेगा, गन गो, ओके गो, जादू हुआ, है ना जादू वाला ट्रीटमेंट है, बस रिलैक्स, ये निकाल लो ज़्यादा अच्छा है। मिनटे में डाल देना। अभी ये देखो आपकी तरफ आता है ये औरतों का पर्स देखो वहाँ रखा हुआ है, ये नहीं पड़ा था मैं जितने भी आप पेशेंट ना अपने घर वालों को कराएंगे और सुनने से होने की तरफ आ रहे हैं लोगों को, उन्हें पता यही बेचारा है। रिलैक्स हो गया। Oh my God! Oh my God! अरे वो कुंडल का है, इनका तो सुंदर नहीं लगा हुआ है। इसे जस्ट टेक्निकल साउंड। तो मैंने करी होगी। धक्के से दर्द करा मैं क्या करूँ? मैंने तो छोड़ दिया, हम प्यार से कर लेते हैं। नाम क्या आपका? सईदा। फरीदा? सईदा। सईदा? सजदा तो नहीं? सजदा नहीं। सजदा इसका सईदा का क्या मतलब होता है? Little? Or little? But your face is similar like that. Definitely. She is very sharp-minded and very active.
है ना? मी आंसर सर। गुड गुड गुड। ये तो अपने को खुश करनी होनी चाहिए अपने ऊपर। बंदे को अपने को खुश करने को करेगा क्या? But you are not agree with me. Why she will agree with you? Can't. You are not agree with me. For what? I am also sure. ठीक है। Just थोड़ी उसमें उठाओ। ठीक है। That's over. Relax. कौन सी दी? Relax. Relax. ओह, ये कहाँ से निकाला है? कानों का आता था। अगली बार अपने पति का ट्रीटमेंट होते हुए मैं ही हंसूंगी। कानों का हाथ लगाओ। लगा ये ऊपर करो। बाजू चौक कानों का हाथ लगाओ। अगली बार जब भी आपके पति ट्रीटमेंट लेंगे तो आप नहीं हंसेंगे। मेरे साथ भी यही घटना घट सकती है। रिलैक्स। गुड। पूरी स्पाइन से भी होगी आपकी। नेक्स्ट सीना अच्छा लग गया। नेक्स्ट इतना हम लोग पिछले कई सालों से रिलैक्स नहीं हुए। मैं तो दर्द की वजह से बहुत ज्यादा ये देखो ना, अब आपका माइंड फ्री हो गया है और आपकी बाजुओं में कुछ नवा फ्लो शुरू हुआ है। कुछ फील हुआ बाजुओं में, उंगलियों में। ये देखो कैसा फील हो गया अपने आप को। उल्टे लेट जाओ। बहुत देर असली बहुत तेज है। काम करते हैं। मुझे नहीं पता था कि मुझे बता देंगे। हाँ, बाजू में कर लो। क्वेश्चन देखो, देखो ये देखो, सीधे खड़े रखो, बिल्कुल सीधे खड़े रखो। आप क्वेश्चन का हमारा बैडरूम शुरू करने लगे। रिलैक्स रिलैक्स।
लेफ्ट साइड है ये दर्द है मुंह से बोलो यस सईदा द लीडर द टीम लीडर बहुत स्ट्रिक्टनेस है इन सब में बैठने के लिए रिलैक्स होना है एक मिनट रिलैक्स होना उसमें रिलैक्स होना पेट बहुत है यहाँ पेन बहुत हो रही है पेन बहुत हो रही है पेन करने के लिए तो हम बैठे हैं पेन की तो रिलीफ फायदा है हमारा यहाँ रहने का सर पेन रिलीफ है क्यों बोला था यहाँ पे पेन होती है वो नहीं तो फिर प्यार करना ऊंची से चलाओ ऊंचे
ऊंचे चलाओ, पता लगे लोग दर्द करते हैं। हाँ बाजू नीचे करो, टाइट ना करो ना, टाइट करोगे ज़्यादा दर्द होगी। जस्ट रिलैक्स। विजय को फोन करोगे? विजय को फोन करोगे? फोन नहीं होता तो बातें हैं करोगे? ओके रिलैक्स, पेन होती है यहाँ। जस्ट रिलैक्स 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 रिलैक्स। पहले से कम है? अब पहले से कम है? नहीं रिलैक्स रिलैक्स जस्ट रिलैक्स। चलो इसको नीचे रखो। अब ठीक है? अब ठीक है? नहीं ठीक है। अब हम क्या करेंगे? ठीक है हैं? हमने ठेका ले लिया तुम्हारा ठीक करने का हैं? बात नहीं की। रिलैक्स रहोगे ना ठीक हो जाएगा। उतना पेन में रिलीफ मिलेगा। Just relax, relax, relax. साइड से लेफ्ट में दिक्कत है? लेफ्ट राइट दोनों है, पर लेफ्ट में बहुत ज्यादा है। तो मतलब सारी रोटी कह रहा ना, क्यों लेफ्ट राइट बना लेते हैं? नहीं इसलिए ना क्योंकि लेफ्ट में ना आजकल बहुत पेन है, बहुत ही ज्यादा। कोई एक्चुअली अपनी तरफ से बेस्ट कर देते हैं ना, हम जो भी कर सकते हैं। एक्चुअली क्या है वो जो रिमोटेड फैक्टर होता है ना, हाँ, सब टाइप है उसी का। अच्छा टेस्ट वगैरह जब करते हो उसको नहीं आएगा उसी का लेना। उसी रूमेटेड है? हाँ हाँ, सब वो- टाइप है सब टाइप वो जैसे सारे नहीं अगर- आता वो तो मैं मुझे। नहीं प्रॉब्लम है। हाँ समझिए एक्चुअली अगर टेस्ट भी करें Rheumatic, I can't. हाँ हाँ। ये समझ Neither reason I'm nor me. That's why I'm asking. we are just looking at physically Hmm. internally whatever it is going on to I can just fix the problem. But if there is arthritis or rheumatic, like, definitely but I will just doing my best, whatever treatment I can provide. I will. Because rheumatic arthritis is there, you know. rheumatic subtype relax. उतनी दर्द भी कम होगा मेरा जो just relax. पानी दे गरम पिलाएंगे ये दे पानी चाहिए आगे बताओ ना पति का ट्रीटमेंट मैं भी तो बंदा हूँ एक बंदे की कैसे साथ कर सकता हूँ सभी तो एक पति रहे हैं तो अभी भी है मैं भी तो किसी का पति हूँ हाँ। कल को मेरे साथ भी हो सकती है ये घटना मैं ऐसी घटना अपने साथ नहीं होने दूंगा मेरी बॉडी देख रही है I don't want to happen with me so that's why I'm just penalizing her बाप रे लोग मम्मी को याद करते हैं बाप जी को याद करते हैं आगे नसीबा मैंने 2 बार देखी होगी लगता है नहीं सर वो तो गए बेचारे चले गए तभी उनकी याद आ रही है बोल पता है उन्होंने आना तो है नहीं हाँ वो रात में गए नहीं तो बुला दिए अब वही कह रहे ना मुझे पता है तो अब आराम है इधर करना है इधर नीचे की तरफ इधर जाता पेन। अच्छा नी में दर्द है इधर हाँ नीचे तो बहुत ही दुखते हैं। मेरे को नींद से नींद आता ठीक होगा थोड़े तो बहुत बढ़िया एक ऐसी है साइकोलॉजी को ना इधर से दर्द ठीक करो उधर हो जाती है उधर से मतलब वो पता ही लगती दर्द मुंह कर जाती है इधर से ठीक करा उधर हो गई उधर से ठीक करा उधर हो गई ऐसे ही चलता है अपने से ज्यादा मैं इनके लिए परेशान हूँ अपने से हाँ, ज्यादा परेशान हूँ। अपनी इतनी वो नहीं है नहीं ठीक है नहीं जैसे मैं खुद कैरी कर रहा हूँ आपसे ज्यादा मैं कैरी कर रहा हूँ डेफिनेटली हाँ, और ये मेरे सर्वाइकल की प्रॉब्लम है अभी जितना आपने एक्सरसाइज करा ना वो मतलब मैं बर्दाश्त कर सकता था हाँ। अगर चीख भी सकता था लेकिन रिलैक्स मेरे साथ इतना मैं पहले भी बहुत अच्छे से चल सकता हूँ 10-15 किलोमीटर अब बॉडी तो वैसा
काका सिंह जी जोशी। This is the quality of this statement. When we are doing a bigger problem, otherwise the next, after that I leave, feel painful. Just relax. कुछ नहीं करना, आप क्या करोगे? पैर पर उठाने से दर्द कम हो जाता है। ये अजीब देखिए, कहते पैर पर उठाने दर्द कम होता है, पैर नीचे कर दर्द ज्यादा होता है। ऐसे थोड़ा होता है। हाँ, just relax, relax बस। अब तो relax होना ठीक होगा। ठीक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगली बार बोलोगे? ये बात भी दो। दोबारा करना पड़ेगा। दर्द है? ठीक होगा? 1 साल से परेशान हूँ इससे। ठीक हो गया तो इस घुटने में दर्द देखो सेंटर हो गया दबा दूं हाँ वही बात दबाऊं दबा दूं रिलैक्स हो बी रिलैक्स hips नीचे करो घुटने दिक्कत है ये ठीक है ये क्या किया हुआ देखो ये अब ढीला छोड़ोगे ढीला छोड़ दो कह रहे थे ना ये मेरे से नहीं होगा ये देखो कुछ दर्द है ढीला छोड़ दो बॉडी को relax one. As it is only one. इधर से मैंने टांग उठाई थी इधर से ये टांग उठाई थी साइड से अभी चल रहा हूँ ना अभी पेन अभी इसमें ज़्यादा नहीं हुआ लेकिन इसमें भी महसूस हुआ दोनों में है मतलब जिस तरह से मैं महसूस करता हूँ नहीं कोई बात नहीं पालती मार के रहता हूँ बस वही ज़्यादा रेस्ट करने का होता है Now at this time I can walk again. Now. अच्छा इतनी देर रहता है नहीं रहता पहले से इतनी देर ही रहता है अच्छा कहीं भी भाग दौड़ सकता हूँ 4 मिनट 5 मिनट 6 मिनट और चढ़ सकता हूँ अच्छा भागते रहो मतलब थोड़ी देर हीट होने की जरूरत बस इतने देखते हैं मेरे जैसी ही प्रॉब्लम शुरू हुई ना मैं तभी मैंने नॉक किया 1-2 सेकंड पहले होती थी 1-2 सेकंड अभी धीरे धीरे बढ़ती चली वो इस पोजीशन पे आ गई तब मैंने
डॉक्टर को बताया, डॉक्टर सेड कि आप अरे भाई MRI करा दो। सीरीज माय फ्रेंड फिर क्या कहते हैं बाद में MRI कराएंगे भाई, आपको श्योरली डेफिनेटली आपको स्पॉन्डाइटिस है। मैंने कराया तो एक्सरसाइज ना जिससे कि मैं रेगुलर करूँ ना तो विल बी रिलैक्स, तो मैं अभी मतलब ठीक एक पॉइंट ऐसा है मैं ठीक होगा। ये स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है, स्ट्रेचिंग लाइक दिस, ये करो ऐसे, ऐसे ये मूव किया करो, अच्छा ये एक्सरसाइज किया करो, that's what it is. हिप तो मैंने पूरी बोल दी क्या? हिप तो खुल गया। आपने तरफ से आपने बेस्ट दिया। नहीं हिप तो मैंने पूरी बोल दी और पूरा बैलेंस भी बढ़ा दिया। श्योर जो बैलेंस आपका होगा वो बढ़ा दिया। हाँ देखते हैं मे बी कोई वो उसमें क्रैक अभी हो ठीक हो जाएगा। तो इसीलिए बताया ना मैं आपको बिना देखो सजदा नहीं करना, सजदा रहना, ठीक है? बिना करो मुझे अपनी टेंशन नहीं करनी क्योंकि रहती है बॉडी है ना, ये दूसरे को वैसे है ना? लेडीज का फर्क होता है। हाँ सीधे हो जाओ, सीधे हो जाओ, हाँ सीधे टेढ़े मेढ़े हो लिए बस रहने की बताइए। थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि घंटा हो रहा है अप्रॉक्स मान के चलो। हाँ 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 अभी घंटा हाँ यानी आप कुछ काफ़ी लेना है ना? हाँ काफ़ी लेना। हाँ जैसे मैं यहाँ से चलेंगे ना मैं तुरंत कॉल कर दूँगा आपको, ठीक है? ओके विजय ने फोन नहीं किया, देख नहीं रहा, आप ही नहीं करिए। देख नहीं रहा, उसको मेरे पे भरोसा है, देखा छोड़ेगा अच्छा उतना ये उनको भरोसा है ना? मुंह पर दर्द है? नहीं हो रहा है, पक्का नहीं हो रहा है, और तो ठीक हो गया है ना, फर्क तो पड़ गया है, वो करना था ना किसी से, क्रैक्स नहीं निकले थे घुटने में। अब बताओ वैसे तो दर्द होगा, दर्द है? 3 दिन से पेन किलर खा रही हूँ, उससे भी कम होगा। पेन की वजह से जो दर्द होगा तो होगा ही होगा, वो तो कभी आपके माइंड को रिलैक्स करता है। अब देख दर्द है नहीं, क्रैक निकले नहीं थे, उससे फर्क पड़ गया, कुछ होता है यहाँ तो नहीं दर्द है, ये दर्द होना लगता है अगर ये है है
थोड़ा सी दो। मैंने देखा 70% आता तुम्हारा इस तरह हाँ हाँ बिल्कुल टोटल बहुत बंद हो जाता है। चाहिए इसका थोड़ा सा होता है। ठीक है बहुत भी है कम हुआ है गया बहुत बहुत तो फ्यूचर हो गया क्या नीचे के मसाज में दर्द नहीं है। ठीक हो गया ओके लो ये है ओके अंगूठा दबाओ दर्शकों को अंगूठा दबाओ गुड शी सेइंग शी इज ये देखो आने जैसा है अब तो कर सकता हूँ कुछ भी इधर हो जाओ नहीं ना दर्द ठीक है ऑब्वियसली ओके थोड़ा राइट चुप रहा है इतना बता रहा है ये सब सर के जेब में रख देता मेरी पिटाई नहीं कर रहा है मेरी बीवी देख रही है आप बना रहे हैं इसमें क्या था टाइट क्यों कर रहे सभी ये तो एक बजे इसमें ब्लाउज है यहाँ पे नहीं मिला तो है अच्छा आप तो नहीं बंद बंदा सही स्मार्ट बंदा सही बंदा है भागे मत ना ना बारिश स्मार्ट बंदा की चिल्ला रही है बारिश हो गई बस हो गया अब तो बात नहीं बाकी वो तो यहाँ में ऐसी मटेरियल डाली है काम की जरूरत नहीं ऐसे आप तो डिवोर्स दे रहा हो है हम डिवोर्स दे रहा सच में निशाना पक्का हो गया अरे नहीं वो क्या नाम लेते हैं मोदी में पंगा डाल दिया तुम्हारे लिए तुम्हारे तो लागू ढो कर दिया नहीं मैं ऐसे कहूँ नहीं मैं तो सर जैसे के सामने ये जब से भी मुझे बाप के पकड़ ले वो क्या है मैं बैग लेके निकला
विजय भाई हम तो सारे तवड़ ठीक है आपको बोलेंगे शुक्र है, जब हाँ करते तो मजा आ जाता है, मजा आ जाता है। मजा आ जाता है। हाँ पता है क्या, मेहनत की है तो रंग लाए। जो बंदा कहता है ना ओ नहीं। फर्क नहीं पड़ा, सच में मैं तो पहले से परसों कई बंदे ऐसे होते हैं जो वैसे ही बोल देंगे। एक बंदे का घुटना जो रिप्लेस होने वाला वो ठीक हो गया, दूसरे घटने में अपनी जरा जो लगाया होगा स्लाइन कर दिया, जो खत्म था वो ठीक हो गया। मैं उसका वो नहीं है, ज़्यादा दर्द होने में तो पहले से मैंने आपको खराब कर लिया। ठीक है, ओके ठीक। जिला छोड़ना टाइम जिला छोड़ तो हमने टीम नहीं की तो घुटना नीचे वैसे रोक लेते हैं, ठीक नहीं है? ये ठीक है, ये देखो चलो साइड में आप तो इतने थक जाते होंगे जाते किस तरह दिखता हाँ बिल्कुल बहुत ज़्यादा। इसको ना जैसे मैं कर रहा हूँ नहीं बाप के इधर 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 ऐसा मुँह कर दो, थोड़ा नीचे नीचे विजय विजय बहुत खुश था उसको उसको उल्टा पड़ गया बहन के ऊपर पड़ गया तुम ना सुनो कॉल करके ना बहन को क्या क्या कहता है? इनके विजय ने कहा तो मैंने ये तो फंस गए उल्टे। अच्छा हाँ वो बोल रहे थे वो लोग आएंगे तो आपका नहीं बोला था। Just relax। आराम से निकलो नीचे वाले दिल्ली को दिल्ली को शरीर ना सही होता है बॉडी अगर तो आप अगर एक बाद में घूम रहे हो तो आपको लगेगा बहुत अच्छी जगह। हाँ, बिल्कुल। ये शरीर अगर अच्छा नहीं होता ना बिल्कुल, आप बिल्कुल। कितनी जन्नत में घूम रहे हो वो भी अच्छा ही लगेगा। बिल्कुल, मैं बिल्कुल। आपको समझाऊंगा। खाना पीना सब कुछ बढ़िया लेकिन ये प्रॉब्लम होती है तो उससे वो भी अच्छा नहीं लगता, मज़ा नहीं आता। चलो मुड़ो उधर। सफारी के साथ गाजियाबाद में आते नहीं? हाँ जी गाजियाबाद आते नहीं आप कभी? गाजियाबाद जाएंगे, दिल्ली गाजियाबाद में बड़े आ रहे हैं हाँ? पर मोस्टली बंदे जो है ना बड़े नहीं, अपने आप को तेज बड़े हैं तुम्हारे गाजियाबाद के सच में लड़ो भी लो। हाँ मतलब कोई और कैंची मार नहीं सोचते हैं, अच्छा। वरना चीज लाइट है बाकी नहीं आप जाते कभी गाजियाबाद? अपनी गाजियाबाद में गए सॉरी गए नहीं। आइए कभी। हाँ जरूर जरूर आएगा, अब तो आएंगे। ये बहुत अच्छा नॉनवेज बहुत अच्छा खाते हैं। खाते हैं आप? हैं? नॉनवेज खाते हैं? ना नो नहीं खाता, नहीं खाते। खाता ही नहीं। वैसे तो वेज भी अच्छा होता है। लाइक तभी पता लगेगा ना। हाँ, इंशाल्लाह। खाते भी हो
पहले ज्यादा खाती थी अब नहीं खाती। शरीर नहीं चलेगा, सब कम खाती हुई। ठीक है। चलो सीधे बैठ, सीधे हो जाओ। अब ये बोल देना मुझे बैठ सके कि सर को ना बहुत थक गई हो, नहीं सुनने वाला बोल रहा तो बोल देना कि हाँ मैं ठीक हूँ। हमें डरा दे थोड़ा नीचे हो, और नीचे हो। वरना मुझे वैसे कहेंगे वो दोबारा मत भेजिए, सर बोलते ही नहीं आते हो गए। हाँ सर पाँव बनाना। हाँ अच्छा पहले आपको वो बनना पड़ता स्पाइडरमैन। हाँ थोड़ा सा, हाँ थोड़ा अच्छा देन उसके बाद ऊपर नहीं देखते। फिर ऊपर ये कर पकड़ना, हाँ ना नीचे दबाना है। नीचे दबाने कैसे? वैसे तो वैसे ऊपर बैठ दो बस। सोनू मुझे माफ कर देना। सॉरी ये नहीं होना चाहिए। आप यार तो पहले हो गया। पहले वाला दिन याद है। अच्छा वो पेट का आता है ना, पेट का हाथ सोनू तुम पेट पर सांस सांस पेट से रिलैक्स। सांस लूँगा बाप रे। वो बाप रे ये क्या हुआ? ये आखिरी सलाम होता है। यहाँ क्या? हाँ। पेट खाली हो गया हैं? इतनी रोटियां खाई हुई है। नहीं मैं तो नहीं खाती हूँ। मच्छी कुछ नहीं आती है। रिलैक्स हो गया। मजा आ रहा मसाले कराने का है। सही बात। पूरी सस्ती मसाले कराने की है ना। सब में पेन। कोई बात नहीं। Yeah, that is it. She have got thyroid also. ये वाला पर्सन है, ये तो पालन कर। कोई बात नहीं। यहाँ पे सर ये पूरा तुम्हारे जमा कम ऐसे 10 है ठीक है यार। कभी मत पहले चली जाएंगी पापा का पापा कहेंगे। हाँ दबा दो। कुछ हुआ आपके नीचे? छोड़ तो नहीं दिया आपने? फिर चूहा हाथ में आया और दबा दिया। हाँ ठीक है। तो रखा था ये आपके छोड़ने की वजह से छोड़ दो। ये सच्चा प्यार करते हैं। ठीक है। छोड़ो सर। दबाओ पूरा। कुछ हुआ आपके नीचे? आप पहले ही छोड़ देते हैं। निकला कुछ। निकला फिर ठीक हो गया। बहुत पुराना दर्द है। कहाँ गया पुराना दर्द? गोल गोल इधर भी है। ठहर ठहर। इस तरह भी होता है। देखो दबाने का दर्द है ठीक है। हा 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 ऐसे घूमो। जय माता दी। कैसा लगा? अब कहाँ पे दर्द महसूस हो रही है? खड़े हो खड़े हो कानों का ऐसा लगता अब ढीला रखना बॉडी को। ये ऊपर हो जाएगा। बिल्कुल ढीला कर दो।